Good evening, guys. So today we are live from Alibag, and behind me this is our restaurant. And basically ये 6.5 किलोवाट का अल्ट्रा कॉम्पैक्ट पेट्रोल जनरेटर सेट है जो ये रेस्टोरेंट को हमने सप्लाई किया है। ये हम आपको जो ये प्रोडक्ट चालू भी करके दिखाते हैं, बहुत इजी टू यूज़ है। इसमें 1 सेल्फ चार्ज जनरेटर सेट, और फिर हम आपको रेस्टोरेंट की बताएंगे पूरी। बेसिकली दिस इज द ओनर फॉर दिस रेस्टोरेंट। सर कुछ बताइए सर आपके बिजनेस के बारे में। सर न्यू रेस्टोरेंट ओपनिंग अप इन क्या नाम है? Indian sauce. So essentially we are providing wood fired pizza. As you can see, there's a wood fired pizza over there. कोई गैस उसमें नहीं है, authentic Neapolitan style wood fired oven. And we have house bread burgers. The breads are made in house. The buns are made in house. We have pastas. Our chef makes them in house again. There's nothing outsourced. Around us, if you see, these are all plants that are growing up. Generally, ये सारे plants का basil, oregano, यही सब आपके खाने में। वेरी नाइस। सो बेसिकली हमने सर को होम डिलीवरी दी है, जैसे रेस्टोरेंट डिलीवरी आप देख रहे हो। हमारा सर कुछ सर्विस के बारे में कुछ बताइए। डिलीवरी भी नहीं दी है, मॉर्निंग में बात हुई है, और ये ओनर हैं, खुद ही अपनी गाड़ी में बैठ के जनरेटर लेके आए।